So good evening, students. Recording has started, I guess. So you can just put your attendance in the chat box so that we can continue with our class. Okay. Ayush. What about others? Okay, great. So I think this is our first class after Diwali. I hope you had a very good Diwali. You enjoyed a lot, right? And also you are done with your exams, first semester exams as well, right? So let me just share my screen so that we can discuss about the chapter. Just a second. Please confirm that my window is visible for you. I think it is, right? Okay. Yeah, great. So okay, so guys, I don't know if you know or not, for your first semester I think you have a 4.5 chapter, like three complete chapters, and fourth chapter is half for first semester exam, right? And remaining half is for second semester, if I'm not wrong. Yeah, so this is the last topic from fourth chapter that is remaining that we are going to complete today, and with this our fourth chapter will be completed. Okay, so what is the topic? I think guys, I'm so sorry for this coughing sounds because I'm not feeling well, so it may interrupt us. I'm so sorry. Okay, so having said that, we should continue with our topic. So in the last class, I guess we have solved almost all the examples and we are done with the practice set 4.4, right? So we had to start a new topic, that is continued proportion. So we'll see what exactly it is and what type of examples we have to solve and what are the techniques that we need to use in order to solve these examples. Okay, so let me just read this paragraph for you so that we will get an idea about. There's some problem with Google Classroom, so I haven't submitted paper. Okay, so in this case, guys, students, if you are having problem with anything, like, you know, Google Classroom or Google Meet or anything related to class, you can just reach out to me or Vaishali madam with your problem, okay? So that you, we won't mark you absent, and like, you know, you are putting efforts, you are writing paper, but still you are, your marks are showing as absent or zero, so that's not correct, right? Okay, so I think most of the students have submitted and most of the students have got good marks as well, right? Kadambari is got, I think, 30 out of 30 maybe, right, if I'm not wrong. Okay, so congratulations. And okay, so what we were discussing about continued proportion. So let us consider the ratio 4:12 and 12:36. They are equal ratios. In the two ratios, the successor second term of the first ratio and the is equal to the predecessor first term of the second ratio. Hence 4, 12, 36 are said to be in continued proportion. Now, if A by B is equals to B by C, aisa agar diya hai, then we can say A, B and C are in continued proportion. So isme koi bada logic nahi hai, students. Let us suppose we have two ratios, or two ratios mein pehle ratio ka second term and second ratio ka first term agar same hai, so they are called continued proportion. Okay, so yahan pe A by B is equals to B by C diya hai, so we can simply write it as A into C is equals to B square, yeah, fir B square is equals to AC. This is another way of writing a continued proportion. So when A, B, C are in continued proportion, then B is known as geometric mean of A and C, or mean proportional of A and C. This is very, very important. Like sometimes you may have confusion about the thing, like, you know, there are three numbers given.
Okay, so you are unable to find out which number is geometric mean or which number is mean proportional and what are other two numbers, right? So the number written in the middle is always a geometric mean. ओके सो सी हियर ए बी सी लिखा है ना तो यहाँ पे हमें दोबारा सोचने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए. बी इज द ज्योमेट्रिक मीन, मीन प्रोपोर्शनल यही है, लेकिन प्रोवाइडेड दैट बी शुड बी इक्वल टू ए इनटू सी, दैट इज द थिंग. ओके नाउ हेंस ऑल द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स कन्वे द सेम मीनिंग. नाउ व्हाट आर द स्टेटमेंट्स, स्टेटमेंट्स क्या क्या है. A by B is equals to B by C, ये पहला स्टेटमेंट हुआ. दूसरा स्टेटमेंट है B square minus AC. तीसरा स्टेटमेंट, सॉरी इट इज नॉट B square minus AC, इट इज B square is equals to AC. थर्ड स्टेटमेंट है A, B, C are in continued proportion. फोर्थ स्टेटमेंट है B is the geometric mean of A and C. And fifth statement is B is the mean proportional of A and C. Okay, sorry, I had a call. Okay, so यहाँ पे पांच statements जो दिए हैं, so they all convey the same meaning. मतलब सभी पांचों statements का meaning एक ही है. Now we can generalize the concept of continued proportion. कैसे? देखो, A by B is equals to B by C लिखा जा सकता है, which can be written as C by D, or it can be written as D by E or E by F. Then A, B, C, D, E, F are said to be in continued proportion. So I hope ki you have got the idea of continued. I hope you have got the idea of continued proportion. How does it looks like and what is mean proportional or what is geometric mean. Okay, now if you are clear with this concept, this idea, we should move ahead and see some solid examples. Now first example is if x is the geometric mean of 25 and 4, then find the value of x. तो यहाँ पे क्या बोला है, x is the geometric mean of 25 and 4. So यहाँ पे दिया है, it is clearly mentioned, it is given that x is geometric mean of 25 and 4. अभी आप यहाँ पे ऐसा नहीं लिखेंगे, like you know, यहाँ पे सर हमें क्या दिया है, we have x, we have 25 and we have 4. So that means हमारा जो mean रहेगा वो 25 रहेगा. This is wrong. ओके यहाँ पे क्लियरली दिया है x is geometric mean of 25 and 4, then find the value of x. तो हमें पता है x अगर geometric mean है, so x square will be equal to multiplication of other two numbers. So what are other two numbers? These are 25 into 4. So 25 into 4 is 100. If x square is equals to 100, then x is equals to 10. Okay, x is equals to 10. So this is the geometric mean. I hope you get this. Next question. Okay, so see, now focus on this question. This looks a little bit hard, but it is not. So what is the question? If 4a square b plus, sorry, 4a square b comma 8ab square comma p are in continued proportion, then find the value of p. Now see what we have to do here. Yahan pe hame teen numbers diye hai. Kaun se numbers diye hai? This one and this one. Now these are in continued proportion. So yahan pe jo beech ka number hai na, so that is the number that is going to be repeated. Repeated mein yani ki kya? Yahi number pehle ratio ke second term mein aayega aur yahi number second ratio ki first term mein aayega. यहाँ पे हमने दो रेशो यहाँ पे लिख लिए, 4a square b divided by 8ab square, this was first ratio, is equals to second ratio, क्या लिखा हमने, 8ab square divided by p, तो इसी को हम continued proportion में है ऐसा कहते हैं. Now what have we have to do, see अभी हमें we have to find out the value of p in terms of a b or whatever, so p की value निकालनी है.
तो क्या करना पड़ेगा हमें, सी पी को हम लेफ्ट साइड में ट्रांसफर करेंगे, सो पी विल बी पी विल बी इन मल्टीप्लीकेशन विद दिस रेशो, एंड इफ दिस रेशो गोज टू द राइट साइड इट विल बी इन्वर्टेड. मतलब क्या होगा, ये 8ab स्क्वायर ऊपर आ जाएगा, 4a स्क्वायर b नीचे आ जाएगा, सो लाइक दिस. ओके, सो सी 8 into 8 a into a मल्टीप्लाइड बाय b स्क्वायर into b स्क्वायर, सो इस तरीके से कुछ यहां पे दिखता है, डिवाइडेड बाय अभी 4a स्क्वायर b है. नाउ If we solve this further, so यहाँ पे देखो 4 से 8 कट जाएगा, मतलब यहाँ पे 2 बचेगा. Okay, now इस a square से ये दोनों a कट जाएंगे. Now इस b से इन चार b में से एक भी कट जाएगा, यानी कि 2 into 8, a तो कट ही गया, क्या बचा b cube, b square into b square, यानी कि b raised to 4 था ना, तो b raised to 4 में से एक यहाँ से b जो है वो कैंसिल आउट हो गया, तो बी क्यूब बचा, यानी कि 2 into 8 बी क्यूब, यानी कि 16 बी क्यूब. सो दिस इज द आंसर एंड इट इज गिवन हियर. सो दिस इज व्हाट, दिस इज वैल्यू ऑफ व्हाट, वैल्यू ऑफ ज्योमेट्रिक मीन. ये वैल्यू किसकी है, 16 बी क्यूब इज वैल्यू ऑफ ज्योमेट्रिक मीन, या फिर मीन प्रोपोर्शनल, किस चीज की वैल्यू है ये 16 बी क्यूब, एनीवन? स्टूडेंट्स आई एम ऑडिबल. हमने यहां पे जो वैल्यू निकाली है 16 बी स्क्वायर, ये वैल्यू किस चीज की है, इज इट द वैल्यू ऑफ मीन प्रोपोर्शनल और ज्योमेट्रिक मीन, यस और नो, इज इट, ये वैल्यू ज्योमेट्रिक मीन की है क्या? नो इट इज नॉट, नो इट इज नॉट मीन प्रोपोर्शन. सी अंडरस्टैंड अगेन, नाउ फोकस हियर, यहां पे हमें तीन नंबर्स दिए हैं, सो टेल मी विच ऑफ दीज इज मीन प्रोपोर्शनल. सेकेंड वन जो है ना 8ab square, this is the mean proportional, या फिर geometric mean, right? This is the value of third number or third element, that is p. ये value जो है वो p की है, that is correctly said by Ayush Goya ji. Ayush ने जो बताया कि this is the value of p, that is correct. This is not the value of geometric mean. Okay? I hope it is clear. सबको समझ में आया कि ये वैल्यू किस चीज का है, दिस इज नॉट द वैल्यू ऑफ ज्योमेट्रिक मीन, दिस इज द वैल्यू ऑफ पी. गेट इट, कंफर्म एवरीवन क्विकली? यस, ओके, ग्रेट. नाउ लेट्स मूव फर्दर, लेट्स मूव अहेड, डिलीट दिस. Okay, now see, the third solved question is, which number should be subtracted from 7, 12, 18 such that the resultant numbers are in continued proportion? So try to understand the question again. Yahan pe 7, 12 or 18, ye teen numbers diye hai, and these are not in mean proportion. These are not in mean proportion. Lekin, isme se agar koi ek नंबर हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, इफ वी सब्ट्रैक्ट अ नंबर फ्रॉम दीज थ्री नंबर्स, सो देन दीज थ्री नंबर्स विल बी इन कंटिन्यूड प्रोपोर्शन, सो वी हैव टू फाइंड आउट दैट नंबर व्हिच मेक्स दीज नंबर्स इन कंटिन्यूड प्रोपोर्शन. आई होप यू गेट द क्वेश्चन. ठीक है, 7, 12, 18 कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है क्या, आर दे इन कंटिन्यूड प्रोपोर्शन राइट नाउ, अभी है क्या फिलहाल? नो दे आर नॉट. But once we subtract a value from them, then they will be in continued proportion. Get it? Okay. Samajh raha hai students, or is it bouncing? Okay, it is good. Okay. Now, अभी वो कौन सा नंबर है हमें पता नहीं है, वी डोंट नो ना कि इन तीनों में से, मतलब सात में से भी एक नंबर हमें सब्ट्रैक्ट करना है, 12 से भी एक नंबर सब्ट्रैक्ट करना है, और 18 में से भी हमें एक नंबर
सबट्रैक करना है, लेकिन वी डोंट नो विच नंबर दैट शुड बी. सो इन दिस केस व्हाट वी विल डू इज वी विल अज्यूम दैट दैट नंबर इज एक्स. मतलब कि अगर हम एक्स सबट्रैक करते हैं इन तीन नंबर में से रिस्पेक्टिवली, तो क्या होगा, ये तीन नंबर्स कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में आ जाएंगे. अभी कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में आ जाएंगे, इसका क्या मीनिंग होता है, कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में आ जाएगा इसका आ जाएंगे, इसका मीनिंग होता है कि मिडल वाला जो नंबर है उसका स्क्वायर विल बी इक्वल टू मल्टीप्लीकेशन ऑफ अदर टू. यानी कि यहाँ पे जो 7 माइनस एक्स है दिस इज फर्स्ट नंबर, 12 माइनस एक्स दैट इज सेकेंड नंबर, एंड 18 माइनस एक्स दैट इज थर्ड नंबर. सो जब ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है ऐसा हम कहते हैं, देन 12 माइनस एक्स स्क्वायर, 12 माइनस एक्स होल स्क्वायर विल बी इक्वल टू 18 माइनस एक्स इंटू 7 माइनस एक्स. समझ रहे हो ना. नाउ कंसिडर दिस एज ए, दिस एज बी, एंड दिस एज सी. राइट, सो हम क्या लिखते हैं, बी स्क्वायर इज इक्वल्स टू ए सी लिखते हैं ना. सो बी स्क्वायर यानी कि इसका स्क्वायर जो कि यहाँ पे लिखा है, एंड ए सी ए यानी कि 7 माइनस एक्स, एंड सी यानी कि 18 माइनस एक्स. ओके, सो नाउ वी विल एक्सपैंड दिस. हाउ वी एक्सपैंड दिस, सी ए माइनस बी होल स्क्वायर को कैसे लिख सकते हैं हम, ए स्क्वायर माइनस 2ab प्लस बी स्क्वायर, a square minus 2ab plus b square, और 7 minus x into 18 minus x को कैसे हम लिखेंगे, 7 into 18 is 120x, 7 into minus x is minus 7x, minus x into 18 is minus 18x, and minus x into minus x is plus x square. So यहाँ पे लिखा है 7x minus 18x यानी कि 25x होता है. So this is what here we have. After that, अभी देखो थोड़ा सा जूम करता हूं सो दैट यू विल बी एबल टू सी इट क्लियरली. ओके, नाउ 144 को हम राइट साइड में ले जाएंगे, सो 126 माइनस 144, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा. राइट, अभी यहाँ पे माइनस 24x जो है वो एज इट इज लिखना है, एंड दिस माइनस 25x गोज टू द लेफ्ट साइड एंड इट बिकम्स पॉजिटिव x. सो माइनस 24x प्लस 25x इज इक्वल्स टू पॉजिटिव x, एंड 126 minus 144 would be equal to minus 18. So minus 18 is a number when subtracted from 7, 12 and 18, then the resultant numbers are in continued proportion. Now we'll tally this or we'll confirm this whether the number we have got is correct or not. So kaise confirm karenge, dekho abhi पहला नंबर हमारा क्या था, पहला नंबर था 7 माइनस एक्स, तो 7 माइनस एक्स यानी कि एक्स की वैल्यू माइनस 18 है. सो 7 माइनस माइनस 18 यानी कि 7 प्लस 18 बन जाएगा 25. सेकंड नंबर वुड बी 12 माइनस माइनस 18, सो इट इज पॉजिटिव 30, एंड 18 माइनस एक्स और 18 माइनस माइनस 18 दैट इज इक्वल्स टू 36. इफ यू सी अभी अगर आप 30 का स्क्वायर करोगे तो वो रहेगा 900, एंड इफ यू डू 25 multiplied by 36, this will result in 900 itself. So this proves that the new three numbers, that is, which are the new numbers? This is 25, 30 and 36. These are in continued proportion. समझ में आया एवरीथिंग इस एग्जाम्पल में जो कुछ भी हमें दिया था, एवरीथिंग समझ में आया कि why we took x, why the numbers are there like 7, 12, 18, ये numbers क्यों है. I hope it is clear, right? Okay, thanks. चलो ठीक है. Now, we have another method, and that method is called as K method. अभी K method का यूज करके हम किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, देखो. इफ के मेथड इज यूज्ड टू सॉल्व एग्जांपल्स बेस्ड ऑन इक्वल रेशियोस दैट इज इक्वल प्रोपोर्शंस, इन दिस सिंपल मेथड एवरी इक्वल रेशियो इज अज्यूम्ड टू बी इक्वल टू के. तो इसका मतलब क्या होता है पहले देखते हैं. इफ ए बाय बी इज इक्वल्स टू सी बाय डी देन शो दैट 5a minus 3c divided by 5b minus 3d is equals to 7a minus 2c divided by 7b minus 2d. तो हमें क्या करना है,
ए बाई बी इज इक्वल्स टू सी बाई डी दिया है एंड वी हैव टू प्रूव दिस कि ये जो इक्वेशन यहाँ पे लिखा है दिस इज ट्रू. सो हाउ डू वी प्रोसीड विद दिस सी. लेट ए बाई बी इज इक्वल्स टू सी बाई डी इज इक्वल्स टू के, ये हमने मान लिया. अभी ए इज इक्वल्स टू हम क्या कहेंगे, ए इज इक्वल्स टू बी के कहेंगे. ए यहाँ पे रहेगा सो बी विल गो हियर एंड ए इज इक्वल्स टू बी के सी इज इक्वल्स टू डी के. दिस इज द अजम्पशन दैट वी आर डूइंग. आफ्टर दैट सब्स्टिट्यूटिंग वैल्यूज ऑफ ए एंड सी इन बोथ साइड्स. ओके सो क्या करना है हमें, ए और सी की वैल्यूज सब्स्टिट्यूट करना है. नाउ व्हाई वी आर सब्स्टिट्यूटिंग ए एंड बी ओनली, हम यहाँ पे बी और डी भी सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, वी कैन डू वॉट एवर. ओके लेकिन फिलहाल के लिए हम क्या करते हैं, ए और सी को सब्स्टिट्यूट कर देते हैं. सो सी व्हाट हैपेंस, ये जो है हमें ओरिजिनली दिया है लेफ्ट हैंड साइड. सो यहाँ पे क्या होगा, 5bk माइनस 3dk डिवाइडेड बाई 5b माइनस 3d. अभी k को अगर हम यहाँ से कॉमन निकालेंगे सो क्या बचेगा, k कॉमन रहेगा यहाँ पे और 5b माइनस 3d डिवाइड बाई 5b माइनस 3d. सो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा k. सो दिस इज आवर LHS. RHS में क्या है, 7a माइनस 2c. a की वैल्यू हम रखेंगे b के, c की वैल्यू हम रखेंगे d के, k को कॉमन निकालेंगे सो क्या बचेगा, k इंटू 7b माइनस 2d डिवाइडेड बाय 2 7b माइनस 2d. सो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, दिस इज अगेन k. सो RHS इज इक्वल्स टू LHS एंड दैट्स व्हाई दीज टू आर आल्सो इक्वल. नाउ यू कैन डू डिफरेंट अप्रोच. अभी डिफरेंट अप्रोच यानी कि क्या, यहाँ पे मैंने a इज इक्वल्स टू b के लिखा है, c इज इक्वल्स टू d के लिखा है यहाँ पे, राइट. सो यू कैन डू दिस ऑल्सो. क्या करोगे आप, ओके वेट, या यहाँ पे आप b इज इक्वल्स टू a बाई k लिख सकते हो एंड d इज इक्वल्स टू आप c बाई k लिख सकते हो. ओके अगर आपको b और d की वैल्यूज अगर सब्स्टिट्यूट करनी है सो यू कैन राइट इट लाइक दिस ऑल्सो. बट वॉट हैपन्स कि यहाँ पे हमें थोड़ी सी दिक्कत आ जाएगी क्योंकि इट इज डिविजन ना, ए बाई के सी बाई के, सो दैट वुड बी अ लिटल डिफिकल्ट थिंग, राइट. सो वी कैन गेट आंसर्स इन बोथ वेज, देर इज नो एज सच प्रॉब्लम. सो हु इज दैट पर्सन हु हैज जॉइन लेट, इज इट विनीत? विनीत डिड यू पुट योर अटेंडेंस, पुट योर अटेंडेंस इन द चैट बॉक्स इफ यू हैव जॉइन लेट. Okay, now, so the next question is, if A, B, C are in continual proportion, then show that this is equals to that. Okay, so A, B, C are in continual proportion. So, यहाँ पे हम K method use कर रहे हैं. K method use करके हम वही करेंगे. दोनों side में भी, या फिर एक side में कुछ changes करेंगे, दूसरी side में कुछ changes करेंगे, and so forth. So, I don't think this should be repeated. So, second example जो है वो repeat करने की ज़रूरत नहीं है. You can understand this. Now, the third question is, if A, B, C are in continual proportion, then show that A by C is equals to a square plus ab plus b square divided by a b square plus bc plus c square. So abc abhi continued proportion mein hai, ye hame diya gaya hai. So that means a by b is equals to b by c. It is fixed. Okay. So a by b is equals to b by c is equals to k hai. To b is equals to hum c ke likh sakte hai. A is equals to kya likh sakte hai hum? C ke square likh sakte hai. Abhi kaisa dekho. b इज इक्वल्स टू सी के है, राइट. तो हम a इज इक्वल्स टू बी के लिख सकते हैं, isn't it? So b की जगह पे हमें क्या लिखना है, फिर से c के लिखना है. सो a इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, c के स्क्वायर हो जाएगा. सो दिस इज हाउ वी कैन राइट a इज इक्वल्स टू c के स्क्वायर एज वेल. नाउ LHS में क्या है, LHS में देखो a बाय c इज इक्वल्स टू c के स्क्वायर बाय c. कैसे, b की जगह पे हमने क्या रखा, सी के रखा एंड ए की जगह पे हमने क्या रखा, सी के स्क्वायर रखा. तो एल एच एस जो है हमारा वो के स्क्वायर आया. अभी आर एच एस में भी हमें सेम करना है. ए ए की वैल्यू क्या किया हमने, के स्क्वायर सी लिखा. अगेन हियर इन प्लेस ऑफ ए वी हैव रिटन के स्क्वायर सी, बी की जगह पे हमने सी के लिखा. नाउ द पॉइंट ऑफ ऑल दोस थिंग्स इज लाइक, यहाँ पे देखो हमने क्या किया है, यहाँ पे वी ट्राइड एंड कन्वर्टेड this equation in one variable. मतलब
के को हम वेरिएबल नहीं मान रहे यहाँ पे, लेकिन सारे जो एलिमेंट्स है वो हमने इलिमिनेट कर दिए, एंड देर इज ओनली सी एक्सेप्ट, मतलब ए बी और सी में से सिर्फ यहाँ पे सी ही है. सो इफ यू सॉल्व बाय अलजेब्रा ये जो इक्वेशन से या फिर कैलकुलेशन से, आई एम नॉट ओके, या फिर आई नॉट आई डू नॉट नीड टू टेल यू, सो यू कैन सॉल्व दिस. ओके, सो दिस इज हाउ वी कैन सॉल्व इट. नाउ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट. ओके, सो दीज आर द क्वेश्चंस दैट आई हैव टॉट टू द लास्ट बैच आई गेस. या सो आई विल इरेज देम नाउ. सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज विच नंबर शुड बी सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम 12, 16 एंड 21 सो दैट द रिजल्टेड नंबर आर इन कंटिन्यूड प्रोपोर्शन. सो वी हैव सीन an exact question like this. So can you just tell me what should be the first step? What should be the first step? Can anyone tell me? You can turn on your mic or you can use chat box, whatever you feel. No one knows what is our first step. I repeat the question again. Which number should be subtracted from, see again, which number should be subtracted from 12, 16 and 21 so that resultant numbers are in continued proportion. Very simple. तो यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें एक number find out करना है that has to be subtracted from these three numbers so that it makes these three numbers in continued proportion. Okay, I'm not asking for answer. Okay, answer aap do nahi do, that is a different thing. But the thing is, you should know how we get to the answer. Okay, so first step should be, let us suppose x is that number. Which is that number? X is that number. So our numbers will look like this. Numbers will look like this: 12 minus x, 16 minus x, and 21 minus x. So x is the number which should be subtracted from these numbers in order to make them in continued proportion. So यहाँ पे अभी ये तीनों continued proportion में हैं. So इसमें से जो हमारा geometric mean है, which is that number, which is geometric mean? बताओ जरा. Which number is geometric mean among these numbers? यहाँ पे जो इतने numbers मैंने लिखे हैं या फिर हमें question में दिए हैं, so इन सब में से which is geometric mean? Any idea? Yeah, again we are doing the same mistake. See. Ayush, okay, he at least tried, and that's very good. He tried, and that's very good. I appreciate you, Ayush. But I would like to clear your confusion. देखो, हमें क्या बोला है क्वेश्चन में कि ये जो हमें हमने आपको नंबर दिए हैं ना 12, 16, 21, ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में नहीं है. अगर कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में नहीं है, so there is no geometric mean. तो नहीं है तो नंबर क्यों दिए हैं? Because they are asking us कि आप एक ऐसा नंबर खोजिए या फिर you find a number if you subtract that number from all these numbers, so then that number will make these numbers in continued proportion. So हमने फिलहाल के लिए माना कि x वो नंबर है जो कि अगर हम इन नंबर्स में subtract करेंगे, so that will make these numbers in continued proportion. तो हमने क्या लिखा, 12 को लिखा 12 minus x. Is that number? 16 को लिखा 16 minus x and 20 को लिखा 21 को लिखा 21 minus x. So ये तीन numbers हैं जो कि continued proportion में हैं. Now ये तीन numbers अगर continued proportion में हैं, so इसमें से एक geometric mean होना चाहिए. कौन से numbers में से? जो मैंने red numbers यहाँ पे लिखे हैं, red color में जो लिखे हैं ना, उसमें से एक geometric mean है. So which is that? Which is that number, students? Yeah, it is
16 minus x. It is not 4. Again, students, I'm telling you, I do not expect answer from you. You don't give me direct answers like 3, 4. I know that. Okay, you can directly get to the answer. But that's not what we need. We need to understand steps. How do we get to that answer? Okay. So Kadambari ne bataya hai ki 16 minus x is the number which can be considered as, or which is actually a geometric mean. So iska matlab kya hota hai? Can I write like this? Please tell me that if it is right or wrong. 16 minus x square is equals to 12 minus x into 21 minus x. Is it right or wrong, students? Is it right or wrong? जो मैंने लिखा है वो right है या फिर wrong है? Okay, now see, if you are not going to respond, I will not move ahead. You have to, yeah, it is right. Okay. What about others? What others think? It is right. Okay. So, who is that person, or yeah, who is that student which can explain me why this is right? ये राइट क्यों है, ये सही क्यों है? आई नीड यू पीपल टू स्पीक. आपको बोलना पड़ेगा. बताओ क्यों है जो मैंने लिखा है वो राइट क्यों है? हु वॉन्ट्स टू स्पीक, और आई शुड से हु वॉन्ट्स टू टेक द चांस टू स्पीक. So this is very important, this is very crucial that you need to speak. Aapko bolna padega. Okay, unless and until I won't understand like whether you are understanding the things or not. Okay. Koi bhi nahi. Okay. Well done, Kadambari. Go ahead, tell me. Yes, sir. Because 16 minus x is a geometric mean and remaining is 12 minus x and 21 minus x is mean proportional. So that rule is 16 minus x square is equal to 12 minus x multiplied by 21 minus x. So it is correct. Exactly. 100% correct. Okay. So did you understand, students, now? Abhi aapne sun liya sabne? Samajh mein aaya what Kadambari said? Yes or no? Okay, samajh mein aaya. Now, can you repeat that? Can you tell me again? Who can repeat? Please put your name. Who can repeat? Kadambari, I'm so sorry because I know you are understanding the things, but we are going a bit slow because maybe other students are not understanding or they don't want to give answers. So students, see, aapki wajah se baakiyon ka bhi nuksan ho raha hai, time ka waste ho raha hai. So you tell me, samajh mein aaya? Now frankly, chalo theek hai, sir did not get clearly. Yeah, so that should come from you. You should tell me, na, sir, I'm not understanding. Please repeat it. Okay, ठीक है. So see, if A, B, C are three numbers, A, B, C तीन numbers है, और हमें बताया है, it is given that these three numbers are in continued proportion. हमें ऐसे clearly बताया गया है, then we can write it as, देखो, अभी focus करो जिनको समझ में नहीं आया, A, B, C जो है वो तीन नंबर्स है और ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है, ऐसा हमें पता है 100% यार. सो उसको हम लिख सकते हैं बी स्क्वायर इज इक्वल्स टू ए सी. दिस इज ट्रू. व्हेन इट इज ट्रू इफ दीज थ्री नंबर्स आर इन कंटिन्यूड प्रोपोर्शन. अगर ये तीन नंबर कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है ऐसा हमें नहीं दिया है, सो वी कैन नॉट राइट इट लाइक दैट. हम ऐसा नहीं लिख सकते, दिस इज नॉट ट्रू. ठीक है, सो इसमें से भी मैंने क्या किया है, देखो ए बी सी, बी बी जो है वो मिडल नंबर है, बीच में आता है, सो इट इज कॉल्ड एज ज्योमेट्रिक मीन. तीन ही तो नंबर है, तीन में से एक ज्योमेट्रिक मीन है, और वो कौन सा है, वो बीच वाला होता है, राइट. अभी अभी समझ में आया, अगर ए बी सी तीन नंबर्स है
उसमें और हमें बताया गया है कि दे आर इन कंटिन्यूड प्रोपोर्शन, सो देन वी कैन राइट इट एज बी स्क्वायर इज इक्वल्स टू ए सी, और वी कैन राइट इट लाइक दिस ऑल्सो, मतलब ऐसे भी लिख सकते हैं कि ए बाय बी इज इक्वल्स टू बी बाय सी, मीनिंग तो सेम ही होता है ना, बी इंटू बी इज बी स्क्वायर एंड ए इंटू सी इज ए सी, ठीक है। चलो सो आई थिंक इतना आपको समझ में आ गया, मैंने जो बेसिक्स था वो रिपीट कर दिया। नाउ लेट्स मूव टू आवर क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन में कंफ्यूज होने वाली कोई भी बात नहीं है, फर्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें कंफ्यूज होने वाली कोई भी बात नहीं है। हमें बताया है कि विच नंबर शुड बी सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम 1260 एंड 21, मतलब ये जो नंबर है ये मीन अभी कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में नहीं है, बट इफ यू सब्ट्रैक्ट अ नंबर फ्रॉम दीज नंबर्स, अ नंबर अ सिंगल नंबर, कोई भी एक नंबर अगर इसमें से आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये तीन नंबर्स मीन कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में आ जाएंगे, कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में आ जाएंगे। सो विच नंबर इज दैट, वी डोंट नो, वी हैव टू फाइंड दैट आउट। सो इसके लिए मैंने क्या अज्यूम किया कि एक्स इज दैट नंबर दैट शुड बी सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम दीज नंबर सो दैट दीज आर इन कंटिन्यूड प्रोपोर्शन। तो मैंने क्या किया, 12 में से एक्स माइनस किया, सो दैट इज अ नंबर, एक नंबर बन गया मेरे पास। 16 में से एक्स माइनस किया, दैट इज सेकेंड नंबर, एंड 21 में से एक एक्स माइनस किया तो थर्ड नंबर। सो अभी एक दो तीन तीन नंबर्स मिल गए, सो नाउ दीज थ्री आर इन कंटिन्यूड प्रोपोर्शन, राइट। तो इसमें से जो मिडल वाला है उसका स्क्वायर 16 माइनस एक्स स्क्वायर विल बी इक्वल टू मल्टीप्लिकेशन ऑफ अदर टू, आई कैन नॉट एक्सप्लेन मोर देन दिस, ठीक है। सो दिस इज फ्रॉम माय साइड कि इस तरीके से हमें करना है। नाउ व्हाट आर नेक्स्ट स्टेप्स, कि 16 माइनस एक्स स्क्वायर इज इक्वल्स टू क्या करना है हमें, 12 माइनस एक्स एंड 21 माइनस एक्स, ये कंडीशन ट्रू है तो इसका मल्टीप्लिकेशन करो और इसको एक्सपेंड करो। इसको एक्सपेंड कैसे करोगे, ए माइनस बी होल स्क्वायर का हमारे पास फॉर्मूला होता है, ए स्क्वायर माइनस 2ab प्लस बी स्क्वायर, और इसको तो आप डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर सकते हो, सो यू विल गेट द वैल्यू ऑफ एक्स। दिस इज अबाउट क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, आई एम नॉट गोना रिपीट इट, ओके। सो ये हमने ऑलरेडी पढ़ा है। सो या दैट इज इट अबाउट द फर्स्ट क्वेश्चन, मतलब मैं यहाँ पे आंसर नहीं दूंगा, यू जस्ट हैव टू फाइंड दैट आउट। नाउ सेकंड क्वेश्चन, मूव टू सेकंड क्वेश्चन क्विकली। इफ 28 माइनस एक्स इज मीन प्रोपोर्शनल ऑफ 23 माइनस एक्स एंड 19 माइनस एक्स, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स। सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया है, आई रिपीट द क्वेश्चन अगेन, इफ 21 माइनस एक्स इज मीन प्रोपोर्शनल ऑफ 23 माइनस एक्स एंड 19 माइनस एक्स, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स। नाउ व्हाट इज द वैल्यू ऑफ मीन प्रोपोर्शनल इन दिस क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में मीन प्रोपोर्शनल की या फिर ज्योमेट्रिक मीन की वैल्यू क्या है, बोथ आर सेम। मीन प्रोपोर्शनल और ज्योमेट्रिक मीन, ये दोनों भी चीजें सेम ही होती है। नाउ व्हाट इज दैट नंबर, मतलब इन तीनों में से 28 माइनस एक्स जो है वो मीन प्रोपोर्शन है, या फिर 23 माइनस एक्स है, या फिर 19 माइनस एक्स है, क्या है मीन प्रोपोर्शनल और व्हाट इज ज्योमेट्रिक मीन। ये दो नामों से मैं पुकार रहा हूं लेकिन ये दोनों भी एक ही चीज होता है या फिर एक ही नंबर होता है। गाइस कैन यू हियर मी, सो व्हिच इज दैट नंबर, टेल मी। व्हिच इज दैट, या 28 माइनस एक्स इज मीन प्रोपोर्शनल, आई डोंट थिंक दिस इज राइट, बीच में थोड़ी ना लिखा है। वॉट अदर्स थिंक, बाकी लोग क्या सोचते हैं। कादंबरी सेज कि 28 माइनस एक्स इज मीन प्रोपोर्शनल बट आई थिंक इट इज नॉट, बाकियों को क्या लगता है, इज इट और नॉट, यस और नो। स्टूडेंट्स यस, या ओके, सो वेदांत सेज इट इज 23 माइनस एक्स, नो वेदांत। सो सी इस लाइन को पढ़ो एक बार, रीड दिस लाइन अगेन, क्या बताता है ये लाइन वेदांत, रीड दिस लाइन अगेन। नो इट्स ओके वेदांत, कैन यू जस्ट टर्न ऑन योर माइक एंड रीड दिस लाइन। 28 माइनस इफ 28 माइनस एक्स इज द मीन प्रोपोर्शनल ऑफ 23 माइनस एक्स या सो इट क्लियरली सेज दैट 28 माइनस एक्स इज मीन प्रोपोर्शनल ऑफ 23 माइनस एक्स एंड 19 माइनस एक्स, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स। सो नाउ व्हाट शुड बी द नेक्स्ट स्टेप, क्या करना है, व्हाट इज नेक्स्ट स्टेप, टेल मी।
नाउ एक्सेप्ट वेदांत एंड कादंबरी, हु इज गोना टेल? अभी दो लोगों ने बात कर लिया, तीसरा कौन बात करेगा? व्हाट इज नेक्स्ट स्टेप? जल्दी जल्दी बताओ, बाकियों का भी टाइम वेस्ट हो रहा है. ओके, यू आर नॉट गोना टेल, फाइन आई विल टेल यू. सो देखो, ये जो मीन प्रोपोर्शनल है उसका स्क्वायर करते हैं हम. 28 माइनस एक्स होल स्क्वायर विल बी इक्वल टू 23 माइनस एक्स एंड 19 माइनस एक्स. इन दोनों का सब मल्टीप्लीकेशन करना है और इसको एक्सपांड करना है सिमिलर फॉर्मूला यूज करके, ए माइनस बी होल स्क्वायर वाला. ओके, सो दैट दैट इज इट. इसको भी आप, इसकी भी आप एक्स की वैल्यू निकाल सकते हो. नाउ द थर्ड इज, थ्री नंबर्स आर इन कंटिन्यूअस प्रोपोर्शन हुज मीन प्रोपोर्शन इज 12 एंड सम ऑफ द रिमेनिंग टू नंबर्स इज 26, देन फाइंड दीज नंबर्स. तो देखो यहाँ पे क्या बोला है हमें, देर आर थ्री नंबर्स, थ्री नंबर्स आर देर इन कंटिन्यूअस प्रोपोर्शन हुज मीन प्रोपोर्शन इज 12. सो मैं मान लेता हूँ कि पहला नंबर जो है वो ए है, दूसरा नंबर जो है वो 12 है और तीसरा नंबर जो है वो बी है. नाउ सी, ए 12 बी, ये तीन नंबर्स इन कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है. तो कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मीन प्रोपोर्शनल जो है वो रहेगा 12. आई होप यू एग्री विद दिस, मीन प्रोपोर्शनल रहेगा 12. सो वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ ए एंड बी, फाइंड द नंबर्स ए एंड बी. सो सी, कैन आई राइट लाइक दिस, 12 स्क्वायर इज इक्वल्स टू ए इनटू बी. 12 स्क्वायर इज इक्वल्स टू ए इनटू बी, दैट मींस 144 इज इक्वल्स टू ए इनटू बी. दिस इज first thing. now and the sum of remaining two numbers is 26. matlab kya, remaining two numbers kaun se hai, a aur b hai. a aur b ki sum kya hai, 26 hai. okay, so can I write like this, a is equals to 26 minus b. abhi 26 minus b, this is 26 hai, not 22b, 26 minus b. so a ki value main yahan pe rakh deta hu, to kya ho jayega, dekho 144 is equals to 26 माइनस बी इन टू बी. तो ये बन जाएगा बी स्क्वायर, सॉरी इट इज माइनस बी स्क्वायर इन टू, सॉरी प्लस 26 बी स्क्वायर. इट इज नॉट बी स्क्वायर, इट इज ओनली बी. एंड जस्ट अ मोमेंट, या 26, दिस इज 26 बी into b. so 26 into b is 26b and minus b into b square is minus b square is equals to 144. as it is, this is again a quadratic equation. b ki value nikalo, so this is b ki value aa jayegi, to hum is formula ki madad se a ki value bhi nikal lenge. so I'm just giving you the hints ki kis tarike se hame yahan pe move forward karna hai ya fir find out karna hai. okay, so this is how we find out the values. now as we are going to wrap up this chapter today itself, so I will give hints for all the questions and you tell me which question I need to solve. I will take one of them. so see, this question is there, this question is there, this question is there. so isme se do one thing, just multiplication karo. hint is, hint mein jo de raha hu, see, multiplication karna hai and जो कुछ भी कैंसिल आउट होता है राइट साइड में, लेफ्ट साइड में कैंसिल आउट करना है. यू विल फाइंड आउट द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे भी सिमिलरली मल्टीप्लीकेशन करो, यहाँ पे भी मल्टीप्लीकेशन करो और बी स्क्वायर इज इक्वल्स टू ए सी का इस्तेमाल करो. मतलब अगर आपको कहीं पे ए सी दिखता है तो बी स्क्वायर रखो, कहीं पे बी स्क्वायर दिखता है तो यहाँ पे ए सी लिखो. सो दैट इज द थिंग यू हैव टू डू हियर इन नंबर्स में. ओके, एंड दैट इज लास्ट वन. सो इन इसमें से कौन सा एग्जाम्पल मुझे लेना चाहिए, यू थिंक? Sixth one, बाकी सब तो आप कर लोगे. You have to do it. It is not, yeah, last one. ठीक है, ठीक है. So last example में क्या करना है, see. Find the mean proportional of this, these two numbers. अभी यहाँ पे दो numbers दिए हैं हमें और इसका हमें mean proportional find out करना है. I will write these two numbers on a separate blank paper. So just allow me a few seconds to open a new tab and blank papers. Okay, so the numbers are, what are the numbers? I hope the blank tab is visible to you, right? So the numbers are x plus y by x minus y. First number is x plus y
by x minus y, and the second number is x square minus y square divided by x square y square, x square y square. So ये दो numbers हैं और हमें इसका क्या करना है, mean proportional निकालना है या फिर mean निकालना है. Did you get that? So मैं क्या मानता हूँ कि I will suppose this mean as e. So a जो है वो इन दोनों का mean है. So a square को मैं क्या लिख सकता हूँ, a square can be written as x plus y divided by x minus y multiplied with x square minus y square divided by x square y square. Okay, इस तरीके से लिख सकता हूँ. Now next step should be x plus y को as it is लिख दो, x minus y को भी as it is लिख दो, multiplied with अभी a square minus b square को लिख सकते हैं हम, a minus b into a plus b, and ये जो है ये as it is लिखेंगे हम x square minus a square. So x minus y cancel out हो जाएगा, x plus y into x plus y क्या हो जाएगा, x plus y whole square हो जाएगा, और यहाँ पे भी x square y square रहेगा, so it is equal to a square. Now taking square root on both the sides, अभी देखो हम both the sides पे square root लेंगे तो क्या होगा, both the sides से square root अगर हम लेंगे, so a will be equal to x plus y, इसका square चला जाएगा, and इस इन दोनों का भी square चला जाएगा, so it is x y, so a is equal to x plus y into x y. So a is equals to x plus y into xy. This is nothing but mean proportional or geometric mean, which is we that is what we require. Okay, see, find mean proportional. So what is it? It is a is equals to x plus y divided by xy. That's it. I hope this was pretty clear for you. Is it? Okay, students. So that's it for today. I hope you understood everything, and we'll see you in the next class. Till then, bye bye. Take care. See you soon. Bye. You can leave the class. Bye bye. Vinit, are you there? Leave the class, please.